So, hello everyone. Welcome to this session for aspects of experiment design. I like to thank Science Club FC for inviting me for this session, and I hope we will cover enough part to know what is the feeling to how to design an experiment or how to do an experiment at the first place. I myself asked like Devin, what will be the topic which you like to be discussed or which you like to be take as a on as a session, and they told me like you please take a session on how to design your experiments, how to perform your experiments, and most importantly, what are the skills required to perform or design an experiment. So here we are, and let's start this session. So as you can see, is this screen available? Like, is my PPT available? Like aspects of experiment design. Can anyone please confirm? Yes, it's available. Yes. So, as you can see on the front page, you can see a big truss telescope inside an observatory. So this is an this is a telescope from Mount Wilson Observatory in USA. The unique thing which I found about this telescope is if you see the design of the telescope, if you see the control panel, if you see this white support system, this is completely made by a team of scientists during the time when no such facility was available, when no such designs were available. So this telescope itself gives the idea how to to design a experiment or to design something like that. So let's move forward. Most of the times when we do perform an experiment or when we do an experiment or when we design an experiment, as a disclaimer, for the first years, those who will be opting physics for their second year, so in their fourth semester, there will come a paper named as measurement techniques in physics, and most probably for its CE2, you have to design your own experiment to measure something. And the secondaries which are already on this top, they can easily confirm that you had to design your own experiment for that paper. But when you design an experiment, or leave that part even, when you do your experiment, when you perform an experiment, there are some aspects which are either tested when you performed an experiment, or either you learn those aspects, and we will be discussing upon those aspects. So let's move forward. We all know the basic science of the scientific method, how to go by the method of science, or how to go by the method of the more scientific method, the more analytical method. But the reality of that method is that method is a very generalized method, and for our experiment, or for our for our aim of learning how to design an experiment, that method is somehow not appropriate completely. Because let's see these points. So the first point says question or hypothesis, the second point says experiment, the third point says observation, the fourth point says calculation and result, the fifth point says conclusion and future scope. But the issue is it misses very important points, and the important point is regoing or redoing a step where you find an error, or redoing a step where the need of the experiment to be more accurate is. Or if I will say, between the question one, or sorry, between the point one and point two, there must be a step naming as designing your experiment, and then coming in as performing your own experiment, and then taking observation and calculation results, etc. So the scientific method says like question, hypothesis, etc., etc. And we will see the skills or the points or the aspects which it keeps on testing in us. But before doing that, question yourselves, how do you experiment in the lab?
जब लैब में घुसते हो लाइक व्हेन यू आर इन अ इन फर्स्ट ईयर और आइदर इन योर सेकंड ईयर, सो व्हाट इज द फीलिंग जिसके साथ तुम लैब में घुसते हो? लाइक क्या तुम्हें बस जल्दी निकलना होता है लैब में से बस सब कुछ खत्म करके, या फिर एक्चुअली कुछ सीखना होता है? एंड अगर लाइक अपने आसपास कभी लैब में जाके देखोगे सो बहुत कम लोग होंगे जिनके एक्चुअली चेहरे पे दिख रहा होता है कि हाँ इनको कुछ नया चीज़ सीखना है या फिर इनको कुछ और चीज़ कंटिन्यू करना है या फिर इनको कुछ चीज़ जो उन्होंने ऑलरेडी पहले पढ़ी है वो देखना है क्या वो रियलिटी में कितनी अच्छी आती है, या फिर कोई अगर मेथड है जो उन्होंने पहले पढ़ा है तो देखना है कि जब रियलिटी में हम टेस्ट करते हैं तो कितने अच्छे रिजल्ट आते हैं. बट द अदर पीपल जो बाकी के लोग होते हैं वो मोस्टली सिर्फ काम खत्म करके जाने वाले होते हैं. सो द मेन थिंग यू नो जो आपको फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे लाइक मेंशन है थिंग्स टू कीप इन माइंड में जो आपको यू नो ध्यान में रखना है इज टू अवॉइड डूइंग थिंग्स जस्ट फॉर द सेक ऑफ डूइंग इट. नाउ अभी इसका रिलेशन क्या है हमारे एक्सपेरिमेंट डिजाइनिंग से? मोस्ट ऑफ द टाइम हम जब भी कुछ सोचते हैं हमारे दिमाग में अनकॉन्शियसली कुछ अजम्पशंस चल रहे होते हैं. वो अजम्पशंस डिटरमाइन करते हैं कि हम कौन से वेरिएबल्स को कितने अच्छे तरीके से टेस्ट करने वाले हैं या फिर ऑब्जर्व करने वाले हैं. अगर हमने लेट्स से अजम्पशन क्रिएट कर लिया कि लेट्स से अगर हम किसी कंटेनर का प्रेशर चेक कर रहे हैं, लेट्स से हमने अज्यूम कर लिया कि हाँ इस कंटेनर का प्रेशर तो इस वजह से चेंज नहीं होगा. सो और हमने उस लेट्स से प्रेशर को या फिर जो भी वो वेरिएबल था हमने उसको ध्यान में नहीं रखा नोटिस करते टाइम पे, तो उस टाइम पे इशू क्या होगा कि ओके सम ब्लैक सम डूइंग स्क्रीन अभी क्लियर है, अभी भी स्ट्रिप्स हैं. क्लियर नहीं है अभी, तीन स्ट्रिप्स दिख रहे हैं. तीन स्ट्रिप्स एक हॉरिजॉन्टली दिख रहे हैं, वर्टिकली दिख रहे हैं, एक स्क्वायर एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल. ओके वेट, अभी कोई स्ट्रिप कम हुआ क्या? हाँ ओके. और अभी नहीं, हाँ साइड में हुआ वो. हाँ वो एक्चुअली ओके वेट अभी हाँ छोटा हो गया. हाँ अभी मतलब प्रॉपरली दिख रहा है लाइक सर. ओके हाँ सब हाँ हाँ. सो वन ऑफ द थिंग्स इन माइंड जो मैं बोल रहा था कि अवॉइडिंग थिंग्स जस्ट फॉर सेक ऑफ डूइंग इट. मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है कि हम अजम्पशंस को ले लेते हैं, कंसिडर कर लेते हैं एंड हम इम्पॉर्टेंट वेरिएबल्स को ऑब्जर्व करना भूल जाते हैं या फिर ध्यान में नहीं देते, और उसकी वजह से हमारे इन द एंड हमारे आइदर रिजल्ट्स खराब आते हैं या फिर इन द एंड हमारा कुछ और प्रॉब्लम क्रिएट होता है. सो ये अगर आपको लाइक यू नो इफ यू वांट टू डू दिस लाइक इफ यू वांट टू डिजाइन योर एक्सपेरिमेंट इफ यू वांट टू इवन परफॉर्म योर एक्सपेरिमेंट सो यू नीड टू फर्स्ट मेक अप योर माइंड लाइक करना है एक्चुअली करना है एंड उसके बाद जब करना है तो क्यों करना है, व्हाट्स द थिंग विच यू आर परफॉर्मिंग फॉर. एंड दैट्स व्हाई हर एक प्रैक्टिकल के ऊपर हमेशा लिखा होता है एम एंड ऑब्जेक्टिव टू कीप यू नोटिफाइंग व्हाट इज एक्चुअली देयर कि लाइक हम क्या करने वाले एक्सपेरिमेंट में और या फिर हम क्या सीखने वाले एक्सपेरिमेंट में, क्या मेजरमेंट टेक्निक यूज करने वाले एक्सपेरिमेंट में. सो द सेकेंड थिंग इज कि व्हेन यू आर वर्किंग इन अ ग्रुप, मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है जब हम ग्रुप में काम कर रहे होते हैं एंड अगर हम कुछ काम कर रहे होते हैं सो देयर इज अ लाइक अ फुल पॉसिबिलिटी कि हमसे कोई भी गलती हो सकती है या फिर हम एक लिमिटेड वे में सोच रहे हैं. उस टाइम पे अगर हमारे ग्रुप मेंबर अगर हमें यू नो व्हाट इज रेक्टिफाई करने की कोशिश कर रहा हो या फिर अपने इनपुट डालने की कोशिश कर रहा हो सो वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि तुम उसका पॉइंट सुनो. तो मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है हम अकेले वो एक्सपेरिमेंट करने बैठ जाते हैं और एंड में बार बार अगर हमने कोई मिस्टेक किया तो बार बार हम उसी मिस्टेक पे घूमते रहते हैं विदाउट इवन रियलाइजिंग कि ओके ये मिस्टेक हो रहा है फॉर सम टाइम. सो ये बहुत जरूरी है जानना कि व्हाट इज बाकी लोग क्या बोल रहे हैं आपके ग्रुप में एंड अगर ग्रुप है तो ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक की कि वो वर्क को अपने काम को प्रॉपरली डिवाइड करे अपने आप में. ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई एक बंदा को सारे काम कर रहा है एक बंदा कुछ और काम नहीं कर रहा. उस केस में ग्रुप एथेनिसिटी खराब होती है, ग्रुप मोरल्स खराब होते हैं और
एट द एंड आपका आइदर डिजाइन खराब हो जाएगा एक्सपेरिमेंट का, इधर आपका परफॉर्मेंस खराब हो जाएगा एक्सपेरिमेंट का. द थर्ड पॉइंट बी काम एंड थिंक लॉजिकली. ये सबसे तब होता है जब हमारे रिजल्ट सीख नहीं आ रहे होते. एंड जब रिजल्ट सीख नहीं आ रहे होते लेट्स से तो लेट्स से अगर मैं डायमीटर मेजर करता हूँ मेरे पेंसिल का विद आइदर लेट्स से वर्नियर कैलिपर और आइदर बाय स्क्रू गेज. सो लेट्स से मेरा कुछ एरर आ रहा है और मुझे उसकी रियल वैल्यू पता है कि क्या है और एरर लेट्स से कुछ 10% का एरर आ रहा है. सो मैं कैलकुलेट करके देखूंगा कि 10% का एरर कितना है कि ओके लेट्स से 1 सेंटीमीटर का एरर आ रहा है. तो मैं देखूंगा कि 1 सेंटीमीटर का एरर क्यों आ रहा है. अभी आधे टाइम पे हम गुस्सा करेंगे यार ये इंस्ट्रूमेंट खराब है, ये सत्यानाश कर लेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे. बट अगर लॉजिकली सोचोगे तो ये भी हो सकते हैं कि उसका जो जीरो एरर होगा, जो वर्नियर कैलिपर का जीरो एरर होगा, लेट्स से वो जीरो एरर 1 सेंटीमीटर का होगा. दैट्स व्हाई वो शायद 1 सेंटीमीटर ज्यादा की रीडिंग दे रहा होगा हमें. सो सिंपली आपको बस 1 सेंटीमीटर माइनस करना है और आपका आंसर आ जाएगा. सो अगर कोई प्रॉब्लम क्रिएट होता है सो ठंडे दिमाग से लॉजिकली सोच के उस प्रॉब्लम को टैकल करना है. वो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक्सपेरिमेंट डिजाइनिंग का. और वो तब आता है जब आप आपकी कोई थ्योरी को टेस्ट कर रहे हो. तो लेट से मैं बाय द वे मैं दो एक्सपेरिमेंट्स और डिस्कस करूंगा एक इसी प्रेजेंटेशन में जो थर्ड ईयर में आते हैं. एक थर्ड ईयर में एक्सपेरिमेंट आता है और एक मैंने खुद ने डिजाइन किया था मेरे सी टू के लिए MTP के पेपर के लिए मेजरमेंट टेक्निक्स एंड फिजिक्स के लिए. सो उसमें भी जब हम थ्योरी डिसाइड कर रहे होते हैं या फिर थ्योरी पे वर्कआउट कर रहे होते हैं कई बार हम कोई इंपॉर्टेंट वेरिएबल या फिर इंपॉर्टेंट फार्मूला नज़रअंदाज कर देते हैं, कंसिडर नहीं करते, एंड जिसकी वजह से हमारे पास गलत फार्मूला आता है. एंड जब हम गलत फार्मूला से पूरा सब कुछ करने के बाद हम रीडिंग्स देखते हैं या फिर हम रिजल्ट देखते हैं तो देखते हैं कि काफ़ी एरर है, कुछ अलग ही आ रहा है. सो उस टाइम पर भी लाइक ठंडे दिमाग से सोचना होता है कि कहाँ पर गलती हुई है. सो जब गलती होती है सो उसको ढूंढने का वो ढूंढना भी आना चाहिए मतलब आपको आपके एक्सपेरिमेंट में. और इसलिए आपका डिज़ाइन पॉइंटेड होना चाहिए, आपके डिज़ाइन में हर पॉइंट्स होने चाहिए. जैसे कोड्स जब हम कोड लिखते हैं, जब हम प्रोग्राम लिखते हैं सो हमारा हर लाइन पे कोड के एक नंबर आता है. एंड जब भी हम कंपाइल करते हैं तो वो बताते हैं कि इन लाइन 15 ये कोड में एरर है, सिंटेक्स एरर है कुछ और एरर है. वैसे ही जब आप डिज़ाइन कर रहे हो आपके एक्सपेरिमेंट सो आपको लाइन बाय लाइन बाय लाइन बाय लाइन लिखना है और उसको नंबर करना है. सो ईजिली आप देख पाओ कि हाँ ओके मेरे इस स्टेप में मेरी कुछ गलती थी इसलिए मेरे को स्टेप को रेक्टिफाई करना होगा. एंड ये सबसे ज़्यादा ज़रूरत कहाँ पे पड़ती है, जब आप प्रोसीजर कर रहे होते हो, जब आप अपने रीडिंग्स ले रहे होते हो सकता है कि आप किसी प्रोसीजर के पॉइंट पे, किसी स्टेप पे आप कोई गलती कर रहे हो, कुछ ह्यूमन एरर कर रहे हो और आपको नहीं समझ में आ रहा हो, ड्यू टू विच दिक्कत हो रही होगी. बट अगर आप क्या बोलते हैं, अगर आपको वो आइडेंटिफाई कर लेते हो कि ओके स्टेप 4 में मेरी ये गलती है तो आप वो स्टेप 4 को रेक्टिफाई कर सकते हो. सो मूविंग फॉरवर्ड क्वेश्चन और हाइपोथेसिस के लिए. सो ओके दैट वाज द साइंटिफिक मेथड जो ये लिखा है यहाँ पे. मोस्ट ऑफ द साइंटिफिक मेथड हमारे जो हमारे प्रैक्टिकल शीट्स होती हैं काफ़ी सिमिलर है उसकी. बट द एक्चुअल साइंटिफिक मेथड जो हम यूज़ करते हैं इज लाइक समथिंग लाइक दिस. यू फर्स्ट गो ऑन टेकिंग ऑब्जर्वेशंस, आस्किंग क्वेश्चंस, शेयरिंग डेटा. द फर्स्ट स्टेप इज बेसिकली योर एक्सप्लोरेशन एंड डिस्कवरी कि आप क्या करने वाले हो, आपको क्यों करना है, वो उसका उसके पीछे का इंस्पिरेशन क्या है, क्या वो पहले किसी ने ऑलरेडी किया हुआ है, अगर वो किया हुआ है तो वो उसके स्टेप्स क्या थे, क्या मैं उसके स्टेप्स को और इम्प्रूव करके कुछ नया एक्सपेरिमेंट बना सकता हूँ. एंड इसके बीच में अलग एस्पेक्ट्स भी आते हैं जैसे टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू क्या है, मेरे पास टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस क्या हैं, क्यूरियोसिटी क्या है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स क्या हैं, ऑब्जर्वेशंस कैसे आ रहे हैं, सरप्राइजिंग या डिप्रेसिंग है कैसे आ रहे हैं, पर्सनल मोटिवेशन क्या है उसको पीछे करने का. एंड इफ यू सी यहाँ पे जो बबल्स हैं वो एक एक ऐसे एस्पेक्ट दिखा रहे हैं. एक बार वो करने के बाद यू नीड टू टेस्ट योर आइडियाज, यू नीड टू गैदर डेटा, यू नीड टू इंटरप्रेट दैट डेटा, देन नीड टू गो टू द कम्युनिटी एंड टेक देयर एनालिसिस एंड फीडबैक. एंड उसके बाद जो भी वो फीडबैक देने वाले देन यू हैव टू अगेन गो टू योर आइडियाज एंड इम्प्रूव दैट आइडिया अगेन. देन यू गो टू द बेनिफिट्स एंड आउटकम्स, व्हाट आर द बेनिफिट्स, व्हाट आर द आउटकम्स. इफ बेनिफिट्स आर लेस देन यू नीड टू अगेन थिंक हाउ कैन यू इंक्रीज द बेनिफिट्स ऑफ योर एक्सपेरिमेंट. सो दैट्स हाउ यू गो ऑन डिजाइनिंग एन एक्सपेरिमेंट और परफॉर्मिंग एन एक्सपेरिमेंट. सो द पॉइंट इज ऑफ क्वेश्चन और हाइपोथेसिस. हम कोई भी एक्सपेरिमेंट जस्ट स्टार्टिंग ऐसे नहीं कर सकते कि हाँ हमें बस करना है और शुरू हो जाना. यू नीड टू फर्स्ट आस्क योरसेल्फ कि क्या करना है, क्वेश्चन क्या है और उसके पीछे क्या क्या लगने वाला है, क्या थ्योरी लगने वाली है. सो लेट्स से अगर आपका कोई क्वेश्चन है, लेट्स से मुझे टेम्परेचर ऑफ सन निकालना है.
मैं टेम्परेचर ऑफ सन कैसे निकाल सकता हूँ, क्या क्या लगेगा उसके लिए, क्या कौन कौन से मेरे को फैक्टर्स का ध्यान रखना पड़ेगा, मैं अपने डिवाइस को कितना छोटा कितना बड़ा कर सकता हूँ, ये आपको पहले सोचना पड़ेगा पहले से। इट्स ऑलवेज बेटर कि आप पहले यू नो थॉट एक्सपेरिमेंट करो, अपने दिमाग में सारे एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करो इंस्टेड ऑफ परफॉर्मिंग मेन टाइम पे। बिकॉज ये हो सकता है कि अगर आपने ढंग से आप एक्सपेरिमेंट नहीं सोचा हुआ हो और आप परफॉर्म करना स्टार्ट कर दो, सो उस टाइम पे हो सकता है कि आपकी रिसोर्सेज खराब हो जाएं, बिकॉज देर इज अ पॉसिबिलिटी कि शायद मे बी वो एक्सपेरिमेंट उस थॉट फैक्टर पे ना हो पाए, या फिर हो सकता है कि आप कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर दो जिसकी वजह से आप कोई गलत इक्विपमेंट खरीद के बैठ जाओ, फिर गलत इक्विपमेंट बना के बैठ जाओ। सो इसलिए उन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए, आपका बाद में यू नो स्ट्रगल अवॉइड करने के लिए, यू नीड टू फर्स्ट थिंक अपॉन योर क्वेश्चंस कि क्या करना है। एंड उसके लिए जो स्किल्स यूजफुल आती हैं वो है, फर्स्ट स्किल्स है प्रॉब्लम टारगेटिंग। प्रॉब्लम मतलब क्वेश्चन कैसा आना चाहिए कि वो किसी प्रॉब्लम को एसोसिएट कर रहा हो। एंड एक्सपेरिमेंट्स में भी इवन ऑल्दो मैं मोस्टली मेरा फोकस होने वाला है व्हाट इज से फिजिकल एक्सपेरिमेंट्स में, बट आप इसको इजिली थॉट एक्सपेरिमेंट्स के लिए भी यूज कर सकते हो। सो अगर लेट्स से अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आपको पहले प्रॉब्लम को टारगेट करना पड़ेगा कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। अगर लेट्स से मेरे बाथरूम का नल नहीं चल रहा, लेट्स से उसका शावर में से प्रॉपर आ रहा है बट नॉर्मल नीचे नल में से प्रॉपर पानी नहीं आ रहा, तो आपको सोचना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, दिक्कत क्या है, क्या अंदर कुछ फंसा है, या फिर मेरे नल नल में अंदर कुछ मतलब गंदगी फंसी है, या मेरा जो नल का मतलब टैप को घुमाने वाला है वो खराब है, क्या है। तो आपको पहले प्रॉब्लम को टारगेट करना पड़ेगा कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, उसके बाद आपको क्वेश्चन पूछना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, और वहां पे आपको एनालाइज करना पड़ेगा आपके क्वेश्चन एबिलिटी को और आपके रिस्पॉन्स एबिलिटी को जो आपका ब्रेन दे रहा होगा। सो द सेकेंड पॉइंट वहां पे कवर होता है कि एनालिटिकल एबिलिटी, कि आप आपके क्वेश्चन को कितने अच्छे तरीके से एनालिटिकली सोच सकते हैं। द थर्ड थिंग विच कम्स इज फोकस। मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, क्वेश्चन सोचते सोचते और चीजें दिमाग में आ जाती है एंड हम क्वेश्चन को भूल के कहीं और ही पहुंच जाते हैं, तो आपका फोकस प्रॉपर होना चाहिए कि क्वेश्चन के टाइम पे। एंड फोकस इज अ स्किल जो अकेले क्वेश्चन पे नहीं लगने वाला, वो आपको पूरे एक्सपेरिमेंट में लगने वाला है। अगर लेट्स से अगर आपका फोकस नहीं हुआ और आपने लेट्स से कोई प्रोसीजर गलत कर दिया तो आपका एक्सपेरिमेंट खराब हो जाएगा। अगर लेट्स से आप डिजाइनिंग के टाइम पे आपने आपका फोकस नहीं रहा और अगर लेट्स से आपने कोई और ही इंस्ट्रूमेंट डिजाइन कर दिया तो और खराब हो जाएगा। लेट्स से आप सर्किट ज्वाइनिंग के टाइम पे अगर आपने वायर्स अलग कनेक्ट कर दिए तो खराब हो जाएगा। सो फोकस एंड कंसंट्रेशन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो आपको लगने वाली है। द फोर्थ एबिलिटी एंड वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एबिलिटीज, एबिलिटी ऑफ नॉट अज्यूमिंग थिंग्स। जब भी हम लैब में या फिर यू नो रियल लाइफ में जब हम कोई एक्सपेरिमेंट्स को परफॉर्म करते हैं, वी ऑलवेज टेक सम अजम्पशंस। लेट्स से अगर आपको रूम का टेम्परेचर मेजर करना है, सो आपको अज्यूम करना पड़ेगा कुछ कि जो रूम में एयर फ्लो है, जो टेम्परेचर एयर फ्लो है वो कांस्टेंट है। ऑल्दो वी नो कि वो कांस्टेंट नहीं होने वाला, बट वी नीड टू अज्यूम एक उस प्रैक्टिकल लिमिट पे। तो जब आप अपने आपको क्वेश्चन पूछ रहे हो या फिर जब आप अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हो, तो आपको ये ध्यान में देना पड़ेगा कि आप कुछ अज्यूम नहीं कर रहे हो। अगर आप अज्यूम करने बैठते हो तो उसके चक्कर में आप बहुत इंपॉर्टेंट वेरिएबल्स खो दोगे और प्रॉब्लम क्रिएट होगा। एंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज जब आप आपका एक्सपेरिमेंट डिजाइन कर रहे हो, तो जो आप चीज़ों को हम जनरली अज्यूम करते हैं, हम इवन उन चीज़ों को अज्यूम ना करके उनको कंसिडरेशन में लेके हमारे एक्सपेरिमेंट को और जनरल और मोर रियलिस्टिक बना सकते हैं इंस्टेड ऑफ आइडियलिस्टिक। जनरली जो हमारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं लैब्स में वो थोड़े आइडियलिस्टिक नेचर की तरफ होते हैं ड्यू टू द अजम्पशंस, बट अगर हम उन अजम्पशंस को कंसिडर करके अपने एक्सपेरिमेंट में हमारे प्रोसीजर में उन चीज़ों को कंसिडर करें, उन चीज़ों को थोड़ा मॉडिफाई करें, तो हमारे एक्सपेरिमेंट्स रियलिस्टिक होंगे और हमें रियलिस्टिक आंसर ज़्यादा मिलेंगे। नेक्स्ट पॉइंट इज इफेक्टिव अप्रोच। आपका अप्रोच इफेक्टिव होना चाहिए, उसका मतलब ये है कि आपका सुपरफिशियल अप्रोच नहीं होना चाहिए कि यार मैं ये कर दूंगा और इसका ऐसे आंसर आ जाएगा। और ये कहाँ पे आता है, या ये आता है आपके इक्विपमेंट की एबिलिटी पे। लेट्स से आप किसी मेटल को गर्म करके देख रहे हो, लेट्स से किसी भट्टी में मेटल को गर्म करके देख रहे हो, बट लेट्स से आपने कोई पैन उठा लिया, बोलते यार ये तो मेरा झेल लेगा, और लेट्स से वो उस पैन का मेल्टिंग पॉइंट आपके जो मेटल को जिसको आप मेल्ट करना है तो उससे पहले ही है, मतलब उससे कम है।
वो फैन जो पहले मेल्ट हो जाएगा इंस्टेड ऑफ आपके मेटल के, और आपका पूरा एक्सपेरिमेंट खराब हो सकता है। सो आपको उस अप्रोच को इफेक्टिव करना पड़ेगा कि अगर आप अपने वेरिएबल को मेजर करने वाले हो तो क्या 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 चीजें और क्या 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 इंस्ट्रूमेंट्स लगने वाले हैं उस चीज को करने के लिए, और वो क्या इफेक्टिव है, क्या वो आपका ज्यादा टाइम तो नहीं ले रहा, क्या वो आपको ज्यादा ऑब्जर्वेशन के लिए तो नहीं लगा रहा, क्या वो आपको ज्यादा मतलब वो इफेक्ट हेक्टिक तो नहीं हो रहा। सो उस केसेस में आपको सोचना पड़ेगा। द अदर थिंग इज लेवल एंड प्रैक्टिकलिटी, कि उस एक्सपेरिमेंट का लेवल और प्रैक्टिकलिटी क्या है। मतलब लेट्स से अगर आपने कोई क्वेश्चन ऐसा पूछा जिसके लिए आपने जो एक्सपेरिमेंट डिवाइस किया उसके लिए आपका घर नहीं यूज हो सकता, आपको उसके लिए लेट्स से क्लीन रूम चाहिए, तो अभी वो आपको पता है कि उसका लेवल क्या है, तो आप उस क्वेश्चन को संभाल के रखे या फिर प्रपोज कर सकते हो किसी लैब में जहाँ पर क्लीन रूम हो और वो आपका वो एक्सपेरिमेंट करवा सकते हैं। प्रैक्टिकलिटी इसकी लाइक ये भी नहीं होना चाहिए कि जब आपका एक्सपेरिमेंट डिवाइस कर रहे हो तो मतलब वो उसके लिए आपको लाखों करोड़ों की मशीनरी लग रही है, वो सस्ते सस्ता होना चाहिए, वो प्रैक्टिकल होना चाहिए, इतना होना चाहिए कि आप अफोर्ड कर पाओ। उसके बाद द इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट जो आता है वो कैटेगराइजिंग द क्वेश्चन। कैटेगराइज करना मीन्स कि आपके क्वेश्चन को सब सेक्शंस में सोचना कि उसके लिए क्या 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 टॉपिक्स लगने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से अगर मुझे अगर हम वापस कंसिडर करें टेकिंग द टेम्परेचर ऑफ अ रूम, तो हमें देखना पड़ेगा कि एयर फ्लो क्या है, हमें जिसके लिए हमें बर्नौलीज इक्वेशन या फिर कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन लग सकता है, हमें टेम्परेचर ग्रेडियंट देखना पड़ेगा, उसके लिए हमें हर अलग अलग जगह पे थर्मामीटर सेटअप करने पड़ेंगे, जब हम थर्मामीटर सेटअप कर रहे होंगे तो हमें देखना पड़ेगा कि थर्मामीटर का लीस्ट काउंट क्या है। सो वो सब चीज़ें कहाँ आती है आपकी कैटेगराइज करने में, कि आपको क्या क्या आस्पेक्ट्स क्या क्या टॉपिक्स लगने वाले, क्या क्या नॉलेज लगने वाला है आपके क्वेश्चन को टैकल करने के लिए। और वो बेटर इसलिए भी होता है बिकॉज लेट्स से अगर आप आपके क्वेश्चन पे एक लिमिट से अगर नहीं सोच पा रहे और लेट्स से आप अपने टीचर को अपने किसी फ्रेंड को वो क्वेश्चन पुट करते हो, अगर आप उसको नहीं बताओगे, कैटेगराइज नहीं करोगे, लेट्स से या फिर आप किसी नॉर्मल बायोलॉजी टीचर को आप लेट्स से केमिस्ट्री का क्वेश्चन पूछते हो तो दिक्कत हो जाएगा, या फिर लेट्स से केमिस्ट्री के क्वेश्चन को आप फिजिक्स में पूछते हो तो दिक्कत हो जाएगा। सो आपको कैटेगराइज करना पड़ेगा सब्जेक्ट वाइज भी और टॉपिक वाइज भी। द थिंग अदर थिंग इज डेराइविंग योर क्वेश्चन, ड्राइविंग योर क्वेश्चन। आपको जब आपका वो क्वेश्चन आता है तो आपको प्रॉपरली दिमाग में उसको ड्राइव करना पड़ेगा इन द राइट डायरेक्शन। मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है कि हम क्वेश्चन को लेके खुद ही भटक जाते हैं और क्वेश्चन भी भटक जाते हैं और एट द एंड हम गलत फॉर्मूला डेराइव करके बैठ जाते हैं और गलत चीज़ें कैलकुलेट करके बैठ जाते हैं। दैट्स वन ऑफ द प्रॉब्लम जो सबसे ज़्यादा होता है जब हम स्टार्ट कर रहे होते हैं, बिगिनिंग कर रहे होते हैं हमारे थॉट प्रोसेस का। सो आपको आपके क्वेश्चन को प्रॉपरली डिराइव करना है और यहाँ पे आपका प्रॉब्लम टारगेटिंग और फोकस सबसे ज्यादा यूज होता है। द अदर पॉइंट इज डिवाइजिंग अ फॉर्मूला, दिस इज वन ऑफ द सिंपलेस्ट पॉइंट एंड वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव पॉइंट। अगर आपके हाथ में एक फॉर्मूला है, आपको आपके वेरिएबल्स पता होंगे, आपको पता होगा क्या कैलकुलेट करना है, आप इजिली उन वेरिएबल्स को कैलकुलेट करने के लिए मशीन यूज कर सकते हो और हो जाएगा। सो फॉर्मूला डिवाइज करने से आपका सारा थॉट प्रोसेस एक जगह सेग्रीगेट हो जाता है। द अदर थिंग द नेक्स्ट थिंग इज एक्सपेरिमेंट। एक्सपेरिमेंट के लिए सिंपल सी बात है कि उसके लिए आपको पहली बार ब्रेनस्टॉर्मिंग करना पड़ेगा, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। द इम्पॉर्टेंट थिंग जो आप कर रहे हो वो है यूजिंग स्टैंडर्ड यूनिट्स एंड डिवाइसेस। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप आपके घर में लेट्स से जो आपने यूनिट्स कंसिडर किए वो स्टैंडर्ड नहीं है, या फिर वो किसी को पता ही नहीं है। ये उस केस में दिक्कत क्या होगी कि जब हम आपका लेट्स से आप आपका एक्सपेरिमेंट पब्लिश कर रहे होगे और आपके एक्सपेरिमेंट को किसी और को दिखा रहे होगे और अगर उसने ध्यान नहीं दिया कि यहाँ पे यूनिट्स क्या यूज़ किए हैं आपके मेजरमेंट्स के लिए, तो दिक्कत हो जाएगी और वो गलत रिजल्ट यील्ड करेगा और टेक्निकली आपका जो पेपर है, जो आपका एक्सपेरिमेंटल पेपर होगा, वो डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। सो आपको स्टैंडर्ड यूनिट्स और स्टैंडर्ड डिवाइसेज यूज करने पड़ेंगे और वो डिवाइसेज जनरली जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं लाइक फॉर एग्जांपल रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री, इंडियन एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी, ये सारे इंस्टीट्यूशंस डिवाइस करवाते हैं कि ये स्टैंडर्ड ये है इसके लिए, तो वो हमें जनरली यूज करना होता है। द इम्पॉर्टेंट थिंग इज रिप्रोड्यूसिबिलिटी। आपका एक्सपेरिमेंट ऐसा होना चाहिए कि वो दूसरा बंदा भी कर सके, दूसरा इंसान भी कर सके और वो इसलिए और वो सेम रिजल्ट ले सके। ये इसलिए ज़रूरी है बिकॉज बाद में ये काफ़ी हेल्पफुल होता है जब आप आपके पेपर को पब्लिश कर रहे होते हैं। सो रिप्रोड्यूसिबिलिटी पर आपको ध्यान देना। एंड एक्सपेरिमेंट से याद आया मुझे वन ऑफ द मोस्ट जो एडमायरिंग मेरे को हमेशा एक्सपेरिमेंट लगता है, एक्सपेरिमेंट बाय जेसी बोस ऑफ व्हाट इज माइक्रोवेव ट्रांसमिशन। आई स्टिल रिमेंबर उनका
उनका उन्होंने जो सेटअप बनाया था वो सेटअप इतना अच्छा था, इतना इफेक्टिव था कि वो एक सूटकेस में बंद हो जाता था और वो उनको इजीली लेके जा सकते थे, और वो छोटे से एक्सपेरिमेंट ने काफी इजीली उस चीज को प्रूव कर दिया था कि रेडियो ट्रांसमिशन हो सकता है बिटवीन टू रूम्स और बिटवीन टू बिल्डिंग्स इवन. सो वैसे कुछ होना चाहिए. दैट इज वन ऑफ द बेस्ट एक्सपेरिमेंट्स इन इंडियन हिस्ट्री एंड वर्ल्ड हिस्ट्री. द नेक्स्ट थिंग इज ऑब्जर्वेशंस. ऑब्जर्वेशंस के टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो लगता है वो पेशेंस. अगर आपका पेशेंस नहीं हुआ तो आपके ऑब्जर्वेशन बहुत गलत आ सकते हैं, आपका डेटा सेट खराब हो जाएगा, आपके डेटा सेट से जो कैलकुलेशन होंगे वो गलत आएंगे, आपका रिजल्ट गलत आएगा. तो उस टाइम आपका पेशेंस जरूरी है, केयरफुलनेस ज़्यादा जरूरी है. मोस्ट ऑफ टाइम स्पेशली ये लोग जो स्पेक्ट्रोमीटर वाला करते हैं उनके केस में क्या होता है कि उनके केस में क्या होता है कि आधे टाइम पे रीडिंग लेते टाइम पे प्रिज्म हिल जाता है. सो उस टाइम पे केयरफुल थोड़ा रहना पड़ता है कि ध्यान रखो कि आपका सेटअप ना हिले स्पेशली आपके रीडिंग्स के बीच में. ऑब्जर्वेशन के टाइम पे ये भी आपको पता होना चाहिए वेरिएबल्स आप कौन सा रिकॉर्ड कर रहे हो वो इम्पोर्टेंट है, और आपके पास इनफ रीडिंग्स होने चाहिए. आपके पास अगर लेट से अगर हम जो हमारे पेंसिल का डायमीटर मेजर कर रहे थे, हम मेरे पास एटलीस्ट उसके 5 या 6 रीडिंग्स होने चाहिए कि मैं उसका प्रॉपर एवरेज निकाल सकूँ हर तरफ से. मैं एक रीडिंग से नहीं बता सकता कि क्या होगा या क्या रिजल्ट यील्ड होंगे या फिर क्या वो रिजल्ट इवन एक्यूरेट होंगे क्या. सो आपके पास इनफ रीडिंग्स होनी चाहिए सो दैट आप उसको कर सको, ईजिली कर सको. अभी आई थिंक मैं पहले एक आपको दिखाऊंगा एक एक्सपेरिमेंट. क्या ये सभी को दिख रहा है, मतलब स्क्रीन दिख रहा है सबको प्रॉपरली? क्या कोई कंफर्म कर सकते हैं ये अभी दिख रहा है मेजरमेंट ऑफ सोलो कांस्टेंट? ओके सो दिस वाज द एक्सपेरिमेंट जिसकी मैं बात कर रहा था, मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर ऑफ सन. ये 6th सेमेस्टर में एक एक्सपेरिमेंट आता है. सो यहाँ पे अगर हम स्टार्ट करो, देखे यहाँ पे कुछ एम है, ठीक है, यहाँ पे कुछ एम लिखा हुआ है, यहाँ एपरेटस है एंड दिस एंड थ्योरी. लाइक ये जो स्टेप्स है हमारे मुंह से सारे एक्सपेरिमेंट्स में सेम होते हैं, आइदर वो केमिस्ट्री का हो, बायो का हो, फिजिक्स का हो, इलेक्ट्रॉनिक्स का हो. एंड द थिंग इज ये क्यों होता है, बिकॉज ये जो एक्सपेरिमेंट है ये एक प्रेजेंटेबल फॉर्मेट में है. मीन्स कि अगर कोई और इंसान इसको देखे, मतलब लेट से अगर मैं मेरे किसी फ्रेंड को जो अमेरिका में है उसको ये भेजता हूँ और उनका अगर तरीका कुछ अलग है, सो स्टिल उनका तरीका अलग होने के बावजूद अगर वो ये रिपोर्ट पढ़े तो वो इजिली इस रिपोर्ट को कंटेम्पलेट कर सकते, इजिली इस रिपोर्ट को समझ सकते कि क्या है और हम क्या कर रहे हैं. सो इफ यू सी यहाँ पे टेम्परेचर ऑफ सन है, मेजर वगैरह है, यहाँ पे कुछ थ्योरी लिखा है और यहाँ पे डायग्राम है. नाउ ये यहाँ पे सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, योर brainstorming, your previous research, आपके experiment करने से पहले. And मेरे को even ये भी mention करना है कि जो experiment है ये हमारे teachers ने मिलके बनाया है, like दाबड़े मैम and with other teachers, इन लोगों ने मिलके बनाया ये experiment. ऐसा experiment like with this setup, I guess कहीं और शायद exist नहीं करता, at least मैंने search किया तो मेरे को तो नहीं मिला. So उन्होंने ये कैसे सोच के बनाया कि पहले उन्होंने theory सोची कि अर्थ के ऑर्बिट तक क्या आ रहा है, कितना एनर्जी आ रहा है. लाइक इफ वी सी दिस डायग्राम तो यहाँ पे ऐसे लिखा है कि कितना फ्लक्स एक एरिया में से निकल रहा है, वो कितना एक्सटेंड हो रहा है, कितने एनर्जी अर्थ तक पहुँच रही है. और ये करना जरूरी क्यों है, बिकॉज हमें जो टेम्परेचर ऑफ सन निकालना है वो हम एक फॉर्मूला पे निकालने वाले हैं. वो फॉर्मूला काफी स्टेप्स में आता है. सो फॉर्मूला इज ई ऑफ सन इक्वल्स टू सिग्मा टी रेज़्ड टू 4. And if you see ये formula Stephen Boltzmann law है, technically
सिंपल फॉर्मूला कि किसी भी एक रेडिएटिंग ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर क्या हो सकता है. अगर हम रेडिएटिंग ऑब्जेक्ट हम अगर सन को कंसिडर करें तो हमें उसके लिए फिर देखना पड़ेगा कि वो कितना रेडिएट कर रहा है और उसका ऑब्वियसली उसका रेडिएशन कितना पहुंच रहा है अर्थ पे. और अगर ऑब्वियसली अभी हम पूरे अर्थ को कंसिडर नहीं कर सकते या फिर हम हाफ अर्थ को कंसिडर नहीं कर सकते एज ए सर्फेस एरिया के लिए, वो इम्प्रैक्टिकल है. तो हमें कुछ और छोटा करना पड़ेगा. एंड हमने इसके लिए सिर्फ एक सिंपल जो जैम का कप होता है, मतलब किसान जैम को छोटा वाला टब सा आता है उसका, हमने बस वो कंसिडर किया था इस एक्सपेरिमेंट के लिए. और उतने में से ही हमने अराउंड अराउंड मेरा जो आंसर आया था वो लेस देन 1% एरर पे था इसके लिए, टेम्परेचर ऑफ सन के लिए. सो सिर्फ उस छोटे से कप से हमने लाइक टेम्परेचर ऑफ सन मेजर किया था. तो उसके लिए अभी हमें पता है कि क्या करना पड़ेगा. हमें पता है कि हमें उसका एरिया निकालना पड़ेगा कितना रेडिएटेड फॉल हो गया. एंड अगर आप यहाँ पे देखो तो उसका कुछ एक्सपेरिमेंटल सेटअप कुछ ऐसा होता है कि सनरेज ऐसे फॉल हो रही होती है यहाँ पे, कप का एरिया होता है यहाँ पे. एंड यहाँ पे हम जेनिथ एंगल को भी कंसिडर करते हैं. नाउ यहाँ पे आता है एक एरर. सो अर्लियर लेट्स से अगर मैं जेनिथ एंगल को कंसिडर नहीं करूँगा सो मेरे पास जो एरर आएगा, जो इफेक्टिव एरिया का एरर आएगा, वो टेक्निकली मुझे गलत रिजल्ट शील्ड करेगा. और ये क्यों करना जरूरी है, बिकॉज ऑब्वियसली हमारा सन मूव कर रहा है. अगर हम ओवरहेड सन को कंसिडर नहीं करें तो हम बाकी टाइम पे सन हमारे एंगल से, हमारे वर्टिकल उससे प्लेन से एक एंगल पे होगा. और हमें वो एंगल मेजर करना जरूरी है बिकॉज कंपोनेंट निकालने के लिए एक्चुअल इफेक्टिव एरिया क्या आ रहा है जो सन की रेज डाल रही है. एंड उसके बाद क्या बोलते हैं, यहाँ पे कुछ प्रोसीजर है जहाँ पे लिखा हुआ है कितना होना चाहिए, 3/4 फुल होना चाहिए. हमने इवन कप के अंदर पानी भरा था और पानी में ब्लैक इंक डाला था. सो ब्लैक इंक बिकॉज ब्लैक अब्सॉर्ब्स मोस्ट इफेक्टिवली देन अदर फिल्स, हमने ब्लैक इंक डाला था इवन. एंड हमने उस पूरे सेटअप को एक बॉक्स में रखा था और बॉक्स के अंदर यू नो श्रेडेड पेपर या फिर ऐसा कुछ डाला था सो दैट वो इंसुलेटेड रहे, आसपास का हीट उस पर ना आए या फिर हीट रेडिएट होके आसपास के सराउंडिंग्स को खराब ना करे. सो यहाँ पे लाइक जैसे कुछ ऑब्जर्वेशन टेबल है कि वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना लिया, रेडियस ऑफ कप कितना लिया. नाउ ऑब्जर्वेशन और ऑब्जर्वेशन टेबल को बनाने के लिए आपको सबसे पहले आपके फॉर्मूलाज को बनाना पड़ेगा कि आप क्या फॉर्मूला यूज कर रहे हो. जैसे हमने देखा कि हम सिग्मा टी रेज़ टू 4 कर रहे हैं, बट इवन ई ऑफ सन मेजर करने के लिए हमें अलग फॉर्मूलाज लगेंगे. एनर्जी कितना आ रहा है, कितना फॉल हो रहा है, कितना एब्जॉर्ब हो रहा है वाटर से. सो हमें वो सब चीज़ें कंसिडर करनी पड़ेंगी. सो यहाँ पे इवन अगर आप देखो तो हमें लिखा है वॉल्यूम ऑफ वाटर हमने कितना यूज किया है, बिकॉज वो हमें बताएगा कि टेम्परेचर जो कितना हुआ तो वट इज स्पेसिफिक हीट कितने तरीके से बढ़ा है, जो हीट उसका बढ़ाओ कैसे बढ़ा है, रेडियस ऑफ कप कितना है एरिया निकालने के लिए, लेंथ ऑफ शेडो कितना है. लेंथ ऑफ शेडो मीन्स कि जो जीनिथ एंगल का है वो उसके लिए मेजरमेंट है उसका. वेदर कंडीशंस क्या है, क्लियर है, एवरेज है, हेजी है. और इसका इंपॉर्टेंस मैं अभी आगे बताऊंगा कि क्यों है ये. यहाँ पे जो ट्रांसपेरेंसी कोएफिशिएंट होता है स्काई का उसको डिटरमाइन करता है वेदर कंडीशंस. सो हम टाइम और टेम्परेचर लेते हैं, उसके बाद हम ग्राफ प्लॉट करते हैं. हाँ, ग्राफ प्लॉटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट क्या होता है, जब आपका एक्सपेरिमेंट डिजाइन कर रहे होते हैं, जब आपका परफॉर्म करते हो, सो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपका एक्यूरेट ग्राफ आने वाला है. कभी नहीं ऐसा होता, आपके डेटा पॉइंट्स कभी भी एक लाइन में या फिर एक प्रॉपर एक्सपोनेंशियल में नहीं आते, वो हमेशा बिखरे हुए होते हैं. और उनको हम उनसे हम यू नो व्हाट इज लेने के लिए, मेजरमेंट लेने के लिए या फिर उनको एनालाइज करने के लिए हम उनका प्रॉपर व्हाट इज रिग्रेशन करते हैं, लीनियर रिग्रेशन करते हैं फॉर लीनियर ग्राफ, एक्सपोनेंशियल रिग्रेशन करते हैं फॉर एक्सपोनेंशियल ग्राफ. एंड वो इसलिए जरूरी बिकॉज वो एक एग्रीगेटेड सम लेता है उसको और एक लाइन प्लॉट करता है. आप दो पॉइंट्स में से पास होती हुई लाइन को नहीं ले सकते. एंड इवन ये लैब्स में बहुत बार होता है जहाँ पे कभी कभी आपका फ्रेंड या फिर कोई और इंसान मुझे लोगों को मिल गया होगा, बट उनको समझ में आता है कि वो क्या गलती कर बैठे हैं, उन्होंने सिर्फ दो लाइन से ले लिया और एरर हो जाता है, खतरनाक एरर आ जाता है. एंड यहाँ पे इफ यू सी कैलकुलेशन में हम देखते हैं जेनिथ एंगल क्या है, इफेक्टिव एरिया ऑफ कप क्या है, एनर्जी ट्रांसफर रेट क्या है, अमाउंट ऑफ एनर्जी साइकिंग एरिया क्या है, कॉम्पनसेशन ऑफ एटमोस्फेरिक ऑब्जर्वेशन जो मैं बोल रहा था कि क्लियर में एटमोस्फेरिक एब्जॉर्प्शन 0.8 है, एवरेज में कम है, केजी में और कम है. सो इसका सबसे ज्यादा असर पड़ता है और वो जेनिथ एंगल के हिसाब से वेरी होता है. इन सब चीज़ों को कलेक्ट करके हम हमारे फॉर्मूला में डालते हैं एंड हमारे पास एक आंसर आता है कि टेम्परेचर ऑफ सन क्या है. तो
इवन अगर हमें टेम्परेचर सन बताओ और हमें एनर्जी बताओ तो हम सिग्मा निकाल सकते हैं, स्टीफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट निकाल सकते हैं. सो इन सब चीज़ों का इफेक्ट पड़ता है. सो दिस वॉज वन ऑफ द एक्सपेरिमेंट जो होता है एंड जो हमारे खुद टीचर्स ने डिवाइस किया है, एंड ये काफ़ी बताता है कि काफ़ी एरर्स जहाँ जहाँ पे आ सकते हैं उन्होंने एरर्स को एलिमिनेट करना स्टार्ट किया. सो यहाँ पे मेरे को जो इस एक्सपेरिमेंट की वही खासियत लगी थी कि टीचर्स ने इवन एटमोसफेयरिक ऑब्जर्वेशन को भी कंसिडरेशन में किया. एंड आई रिमेम्बर हमारे टीचर बताते हुए कि जब उन्होंने फर्स्ट टाइम भी एक्सपेरिमेंट किया था सो कुछ एरर आ रहा था. सो और एरर को ढूंढने के लिए उन्होंने पूरा सेटअप वापस ढूंढा, क्या किया, उनका पूरा थ्योरी का देखा, और तब क्लिक हुआ कि कुछ एक्सटर्नल एरर है और वो एरर क्या था, आसपास का सराउंड एटमॉस्फेयर. सो दैट यू नो शोड द एनालिटिकल एबिलिटी कि आपके प्रॉब्लम को अप्रोच कैसे करना है, आपके एरर्स को अप्रोच कैसे करना है. जब आपके रीडिंग्स लेते हो या फिर जब आपका क्या बोलते हैं, आप अपना फिनोमेना होते हुए देखते हो, लेट्स से अगर हम सिंपली अगर हम डायफ्रैक्शन पैटर्न देखे डायफ्रैक्शन ग्रेडिंग से, और हमें दिखे कि ओके यहाँ पे सिर्फ एक ही तरफ के सिर्फ मैक्सिमम मिनिमम दिख रहे हैं या फिर उनका इंटेंसिटी कम है, सो हम देख देख सकते हैं कि कहाँ प्रॉब्लम आ रहा है, किस एरिया में प्रॉब्लम आ रहा है, इस चीज़ का कैसे दिक्कत हो रहा है इस चीज़ का. सो इस चीज़ से उसका फ़ायदा क्या होता है कि हमें ईजिली प्रॉब्लम को ढूंढ पाते हैं, और जब प्रॉब्लम को ईजिली ढूंढ पाते हैं तो हमारा टाइम बचता है और हम जनरली गिवअप नहीं करते, ईजिली गिवअप नहीं करते उस केस में. नहीं तो मोस्ट ऑफ द टाइम दिक्कत क्या होती है कि आपके रिजल्ट्स नहीं आ रहे होते, आपके एक्सपेरिमेंट ढंग से परफॉर्म नहीं हो रहा होता, एंड आफ्टर सम टाइम यू जस्ट गिव अप दैट एक्सपेरिमेंट. बट दैट इज अगेन अनदर स्किल जो आपको सीखना है कि आप वो इंक्रीज ना करो, आप वो चीज को इंक्रीज ना करो. सो जो नेक्स्ट मतलब एक्सपेरिमेंट है जो मैंने डिवाइस किया था, विड्थ ऑफ लूनर क्रेटर्स. सो दिस वॉज माई सी टू फॉर माई एम टी पी क्वेश्चन पेपर, मेजरमेंट टेक्निक्स इन फिजिक्स. एंड हमारा जो मेन एम था या फिर जो पेपर का मेन एम था कि ऐसे एक्सपेरिमेंट डिवाइस करना जहाँ पे आप कुछ मेजर करो. एंड ये एक्सपेरिमेंट मतलब इसका एक्चुअली फुल एक्सपेरिमेंट मैंने और मेरे लाइक कलीग सोम कुलकर्णी ने सोचा था. वी थॉट कि अगर हम व्हाट इफ कि हम यहाँ पे अर्थ से बैठे बैठे हम किसी क्रिएटर का हाइट निकाल पाए या फिर विड्थ निकाल पाए. एंड आई रिमेम्बर आई गेस उसने इसका हाफ पार्ट किया था, उसने किसी एक लूनर क्रिएटर का हाइट निकाला था एंड मैंने विड्थ निकाला था. एंड सो आई गेस बाद में कभी सोम आपको बता सकता है कि हाइट कैसे निकालते हैं. हमने कंसिडरेशन किए थे कि लूनर सरफेस पे जो लूनर क्रेटर है उसका शेडो कितना आ रहा है, इंक्लिनेशन एंगल कितना है उस टाइम पे सन का वगैरह, फेज कितना है एक्सेट्रा, हमने वो कंसिडर किया था. एंड यहाँ पे मैंने विड्थ के टाइम पे मतलब जैसे मैंने यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव्स लिखे हैं, टू अंडरस्टैंड बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ एस्ट्रोफोटोग्राफी एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स का नेसेसिटी क्यों है, सो दैट लेट्स से अगर आप कोई एक्सपेरिमेंट लेट्स से अभी लॉकडाउन के टाइम पे परफॉर्म करना चाहते हो एंड लेट्स से उसकी रिपोर्ट के ऊपर अगर आपको कुछ ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं, हो सकता है कि उनमें से कुछ स्किल्स जो आपको पहले से पता हो सो और आपको कुछ नया सीखना हो, तो आप वो ऑब्जेक्टिव्स को इजिली देख के आप दूसरे कोई एक्सपेरिमेंट चूज कर सकते हो जहाँ पे आपको अपने स्किल्स को यू नो व्हाट इज इंक्रीज करना है, फिर पॉलिश करना है एक्सेट्रा. सो ऑब्जेक्टिव इसलिए बहुत जरूरी होते हैं. द अदर थिंग जो मैंने लिखा है यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल एम डिटरमाइन द क्रिएटर ऑफ मून, एपरेटस रिक्वायर्ड. एपरेटस रिक्वायर्ड वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स है रिप्रोड्यूसिबिलिटी में. जब अपना फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये शीट किसी को भेजूंगा तो मैं इंश्योर करूंगा कि उसके पास ये अपरेटस प्रॉपरली होना चाहिए, सॉरी, और उस अपरेटस के विदाउट आइदर कुछ ऑल्टरनेटिव है तो वो ये तो उस अपरेटस के साथ कैसे प्रोसीजर करना है. अगर हम मेंशन नहीं करें कि हमने क्या ऑपरेटर्स यूज़ किया है तो बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है हमारे एक्सपेरिमेंट को वापस रिप्रोड्यूस करने में या फिर उन्हीं सेम रिजल्ट्स को रिप्रोड्यूस करने में. सो आफ्टर दैट आई वर्कड ऑन अ थ्योरी कि कैसे होता है क्या होता है. आई स्पेशली वर्क ड्यूरिंग हाफ मून क्योंकि वहाँ पर टर्मिनेटर लाइन एकदम सेंटर में होता है, वहाँ पर ईजिली क्रिएटर्स मिल जाते हैं और हमें क्रिएटर्स को मैं ईजिली फोटोग्राफ कर सकता हूँ.
मैंने एक फॉर्मूला डिराइव किया कि कैसे निकाल सकते हैं, और मैंने इंस्टेड ऑफ क्या बोलते हैं एक्चुअल और कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस करने के बजाय मैंने स्केल फैक्टर यूज़ किया। सो स्केल फैक्टर मैंने कैसे यूज़ किया, मैंने मैंने एक फॉर एग्जांपल एक हाफ मून का फोटो लिया हाफ फेज में, एंड उसको प्रिंट करवाया एक A4 साइज पेपर पर, एंड फिर मैंने मून का डायमीटर लिया एंड देखा कि वो कितने मेजरमेंट का है। सो लेट्स से अगर मून का डायमीटर 22 सेंटीमीटर का आएगा और मैं अगर मून का एक्चुअल डायमीटर गूगल से सर्च करके लिखूं तो मुझे पता लग जाए कि 1 सेंटीमीटर पे कितने किलोमीटर्स आ रहे हैं, तो मुझे इजिली स्केल फैक्टर मिल जाएगा। उसके बाद इवन फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ऑब्जर्वेशन में हम वही चीज़ लिखते हैं कि उसके बाद क्रेटर में क्या था कि क्रेटर्स के लिए मैंने अराउंड 4 बार मेजरमेंट्स लिए कि उसका रेडियस निकालने के लिए। ऑफकोर्स मैं यहाँ पे अज्यूम कर रहा था कि क्रेटर सर्कुलर है, और ये अजम्पशन एक्चुअली सही अजम्पशन नहीं है, बिकॉज वी नो कि सर्कुलर क्रेटर तभी सिर्फ आ सकता है, उसकी प्रॉबिलिटी तब होगी जब वो डायरेक्ट मतलब सर्फेस के एकदम परपेंडिकुलर हिट होगा, एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स जब भी क्रेटर्स फॉर्म होते हैं वो थोड़ा एंगल पे हिट होते हैं फ्रॉम नॉर्मल टू द सर्फेस, जिसकी वजह से हल्के से इलिप्टिकल शेप आती है। बट मैंने अज्यूम किया और इवन मैंने ऐसा क्रेटर चूज किया जो थोड़ा सर्कुलर अपीयर हो रहा था, मैंने अज्यूम किया कि वो सर्कुलर है, मैंने उसका एवरेज एक डायमीटर निकाला एंड उसका बाद में मीन लिया। हाँ, ऑब्जर्वेशन के टाइम पे जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है मीन लेना। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स में लिखा होता है कुछ भी बस नॉर्मल रीडिंग्स है उनका मीन ले लो, बट एक्चुअली ऐसा नहीं होता। मीन सिर्फ तब और तब लेते हैं जब आप किसी यू नो रीडिंग को रिपीट कर रहे हो। लेट से फॉर एग्जाम्पल हमारे केस में मैंने क्रिएटर की रीडिंग को 10-15 बार लिया तो मैं उसका मीन लूंगा। मैं ऐसा नहीं कर सकता कि मैं एक क्रिएटर का पहले रेडियस ले रहा हूँ या फिर डायमीटर का रीडिंग ले रहा हूँ, फिर दूसरे क्रिएटर का ले रहा हूँ, तीसरे का ले रहा हूँ और उन सबका मीन कर दूँ। मैं वो नहीं कर सकता, दैट्स कम्प्लीटली रॉन्ग थिंग। एंड इवन कई बार एज अ टाइपो एरर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स में वही लिखा होता है कि आप अलग अलग की रीडिंग्स को जोड़ दो, एंड कई बार जो इंस्ट्रक्टर होता है वो भी उसका भी ध्यान नहीं जाता इस चीज़ पर। सो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उस चीज़ को देखना कि आप किस चीज़ का मीन ले रहे हो, आप कैसे एनालाइज कर रहे हो। सो बियर इन माइंड मेन उन चीज़ों का लेते हैं जहाँ पे आप आपके एक्सपेरिमेंट पे फिर आपकी रीडिंग को रिप्रोड्यूस कर रहे हो, बार बार आपको रिपीटेटिव रीडिंग्स ले रहे हो, इटरेटिव रीडिंग्स ले रहे हो और उनका मीन लिया जाता है। एंड यहाँ पे मेरे लीस्ट काउंट स्केल का कि मैं कितना कर सकता हूँ, एंड ये आपको ज़रूरी क्यों है लीस्ट काउंट बताना स्केल पे, बिकॉज लेट से अगर आप इस आपका फ्रेंड इसको रिप्रोड्यूस करते हैं इस एक्सपेरिमेंट को, उसको अगर लीस्ट काउंट नहीं पता सो देर इज अ हाई चांस हो सकता है कि उसका स्केल का लीस्ट काउंट 2 सेंटीमीटर हो, हमारे का 1 सेंटीमीटर हो, तो देर इज अ हाई चांस कि बहुत ज़्यादा एरर आ सकता है हम दोनों की रीडिंग्स में। सो लीस्ट काउंट बताना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सबसे अच्छा है वो। उसके बाद सिंपल लेंथ ऑफ डायमीटर, एक्चुअल डायमीटर ऑफ द मून, और उसके बाद कैलकुलेशन करके रिजल्ट सिंपल निकालना। एंड इफ यू सी मैंने प्रोसीजर में मैंशन किया है कि इमेज कैसे क्लिक करना है, DSLR से कैसे क्लिक करना है, फिर सिंपल आपके प्रो मोड में आपके फ़ोन से आके कैसे क्लिक करना है, इमेज को प्रोसेस कैसे करना है, एंड उसके बाद इमेज क्रिएटर्स को कैसे मेजर करना है। एंड ये ज़रूरी है, अगर आप आपके सिर्फ मेजरमेंट का ही व्हाट इज़ इट डॉक्यूमेंटेशन करोगे, सिर्फ आप यही प्रोसीजर लिख रहे हो मेजरिंग योर क्रिएटर्स, सो ये एक इशू आ सकता है कि जो आपका दूसरा पर्सन है, जो दूसरा इंसान है जो उस इमेज को क्लिक कर रहा होगा, वो अलग तरीके से क्लिक करे, अलग टाइम पे क्लिक करे और मे बी आपको रिजल्ट्स नहीं है। सो आपका ये सब चीज़ें का महत्व या इंपॉर्टेंस का बात है जब आप आपके एक्सपेरिमेंट को पब्लिश कर रहे हो, फॉर अ पर्सनल रीजन इट डजंट मैटर, एक्चुअली डजंट मैटर, बट जब आप पब्लिश कर रहे हो तब इस चीज़ का ज़्यादा इंपॉर्टेंस आता है। आपको हर एक स्टेप को डॉक्यूमेंट करना और आपके हर एक स्टेप को बताना कि आपने कैसे किए, क्यों किए। एंड प्रिकॉशंस वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स कि क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, ब्राइट पिक्चर्स लेने कम करो, हाफ फुल मून फेज पे नहीं लेना, हाफ में लेना है। ये सारे प्रिकॉशंस ज़रूरी क्यों हैं, बिकॉज ये आपका डिटरमाइन करेंगे कि आपने जो आपका एक्सपेरिमेंट डिवाइस किया है क्या वो प्रॉपर है, या जो आपके वो प्रोसीजर है क्या वो उन प्रिकॉशंस पे चल के हैं। अगर लेट से अगर आपको कोई इंसान को प्रोसीजर फॉलो करता है जो प्रिकॉशंस को फॉलो नहीं कर रहा, तो ईजिली रह सकते हैं, एंड इन आफ्टर दैट सिंपल एज कंक्लूजन। सो
सो ये सारी चीजें मायने रखती हैं आपके एक्सपेरिमेंट डिवाइसिंग में. और एक्सपेरिमेंट डिवाइस करते टाइम पे जो हमने एस्पेक्ट डिस्कस किए, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि किसी के अंदर वो एस्पेक्ट्स होंगे, किसी के अंदर नहीं होंगे. सो जब भी आप वो एक्सपेरिमेंट डिजाइन कर रहे हो या फिर आप जब परफॉर्म कर रहे हो, सो आपको समझ में आएगा कि आपने आइदर वो नया एस्पेक्ट सीखा या फिर आपको उस एस्पेक्ट को पॉलिश किया. और वो जरूरी है, वो हर टाइम वो नोट करना कि आपने क्या सीखा है. एंड इवन अगर आपको किसी को अपना एक्सपेरिमेंट डिजाइन करना है, सो आई विल से कि आप पहले ऑलरेडी जो एक्सपेरिमेंट्स हैं उनको पहले व्हाट इज और ट्राई आउट करो, उनका पहले एक्सपीरियंस लो कि वो कैसे, बिकॉज वो ऑलरेडी किसी ने डिवाइस किया हुआ है तो आप पहले देख सकते हो कि वो किन एस्पेक्ट्स के ऊपर डिवाइस किया हुआ है, किस थ्योरी के ऊपर डिवाइस किया हुआ है, क्या चीज़ों का ध्यान रखा, क्या इक्विपमेंट यूज किया. और फिर चाहे भले आप उस एक्सपेरिमेंट को और सोच के ब्रेन स्टॉर्मिंग करके आप मे बी और DIY वर्जन बना सकते हो, एक होम मेड वर्जन बना सकते हो कि घर में सिंपली कैसे करो. सो आई गेस कुछ मैं क्वेश्चन आंसर्स ले सकता हूँ, मैं क्वेश्चन ले सकता हूँ. तो किसी को कोई भी डाउट है तो बेझिझक पूछ सकते हैं. किसी कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेश्चंस कोई डाउट कुछ करने के लिए, कुछ एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए, एस्पेक्ट्स को देखने के लिए? भैया हाँ पूछो. मैं पैरलैक्स मेथड यूज करने की सोच रहा हूँ इस फुल मून को. ओके. फुल मून का डिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए. ओके. तो हाँ, तो सिंपल से इंस्ट्रूमेंट जैसे कि ये प्रोट्रैक्टर, ये काम करेगा एक्यूरेसी के लिए? एक्यूरेसी के लिए, अच्छा ओके. एक्यूरेसी के टाइम पे दो चीजें आती हैं, एक्यूरेसी और प्रिसीजन. एक्यूरेसी के लिए ये देखना पड़ेगा कि प्रोट्रैक्टर का लीस्ट काउंट क्या है, क्या वो 1 डिग्री है, हाफ अ डिग्री है या फिर और कम है. सो जितना अच्छा लिस्ट काउंट होगा हम उतने यू नो प्रिसाइज मेजरमेंट्स ले सकते हैं, उतने एक्यूरेट मेजरमेंट्स ले सकते हैं. और प्रोटेक्टर, और बाद में तुम्हें देखना पड़ेगा कि प्रोटेक्टर तुम्हारा स्टेबल है कि नहीं है, मतलब कहीं वो तुम्हारे हाथ से ही तो नहीं हिल रहा है, अगर कुछ वैसे तो नहीं हिल रहा. और तुम्हारा लाइन ऑफ साइट क्या, अगर तुम प्रोटेक्टर यूज कर रहे हो तो तुम कैसे देख रहे हो, तुम्हारे आंखों के जस्ट सामने प्रोटेक्टर है या ऊपर नीचे है. सो तुम्हें उन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा. एंड मेरे को एग्जैक्टली पता नहीं कि तुम्हारा प्रोसीजर क्या है एक्सपेरिमेंट का. सो इफ़ यू वांट तो मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हो, मैं देख के बता दूंगा कि क्या क्या तुम चीज़ें यूज़ कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते. बट जहाँ तक बात रही यूज़ करने की, सो जो तुम पैरेलेक्स मेथड में यूज़ करने वाले हो, जो तुम थीटा यूज़ करने वाले हो, एक्सेट्रा यूज़ करने वाले हो, तो तुम्हें देखना पड़ेगा कि वो थीटा तुम्हारे उससे मेजरेबल है या नहीं है. तो आई गेस उसका एंगुलर डिस्टेंस कुछ हाफ डिग्री होता है स्काई मून का. सो आई गेस हमारा प्रोडक्टर एटलीस्ट व्हाट इज उसका लीस्ट काउंट एटलीस्ट 0.1 डिग्री तो होना चाहिए उतने एक्यूरेट रीडिंग्स लेने के लिए. सो वो एक मायने रखता है. और ये कैसे डिटरमाइन होता है कि आपका वेरिएबल क्या है, कि आप वेरिएबल कौन सा मेजर कर रहे हो. सो इस केस में हम थीटा मेजर कर रहे हैं जो हमारा वेरिएबल है. सो और कोई अगर वेरिएबल है तो आपको उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा. ओके मैं आपको बताऊंगा, सेंड करूंगा. ओके ब्रेन का डाउट है, यू नो एक्सपेरिमेंट ऑफ मेजरिंग द क्रेटर इन नॉन सर्कुलर केस, देन वी कैन यूज द एरिया ऑफ द क्रेटर एंड प्रोसीड फर्दर अंडर सम कंसीडरेशन. यस वी कैन श्योरली कैन डू दैट. एक्चुअली मैंने वो जो एक्सपेरिमेंट था वो थोड़ा हैफजार्डली किया था, बहुत जल्दी में किया था. और मैंने वो व्हाट इज स्कूल स्टूडेंट्स के लिए डिवाइस किया था. बट फॉर मोर एक्यूरेट रीडिंग्स ऑफ कोर्स वी कैन कंसिडर डैट. हम नॉन सर्कुलर केस के लिए एरिया भी निकाल सकते हैं. और इवन अगर हम क्या बोलते हैं, अगर हम उस क्रिएटर का जूम व्यू लें, सो हम उस क्रिएटर के लिए क्या बोलते हैं, थोड़ा बहुत यू नो सिंपल अपियरेंस है कि वो कैसे दिख रहा है, हम उसका सेमी मेजर एक्सेस, सेमी माइनर एक्सेस निकाल सकते हैं. और आइदर वॉट आई विल डू, अगर ऐसे केस में मैं हर एक लेट से 0.5 डिग्री के उस रोटेशन पे मैं एक एक रीडिंग लेता जाऊंगा और मैं उसको ग्राफ प्लॉट करूंगा. सो अकॉर्डिंग टू दैट ग्राफ अगर वो एलिप्स हुआ तो ऑफकोर्स सेमी मेजर एक्सिस की रीडिंग्स थोड़े हाइट पे होंगे और माइनर के थोड़े कम पे होंगे. सो मुझे पता लग जाएगा कि माइनर के सेमी माइनर एक्सिस का क्या डिस्टेंस है, क्या डिस्टेंस है, तो मेजर माइनर एक्सिस का क्या डिफरेंस है.
एंड मैं इजीली मेरा व्हाट इज साइज निकाल सकता हूं। और कोई डाउट किसी को? अगर आई गेस डाउट नहीं है तो शैल वी एंड द सेशन देन? अगर किसी को कुछ भी डाउट आता है तो वो मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं डाउट के एंड हम बेसिक बेसिक डिस्कस कर सकते हैं। अगर आपको कोई आइडिया है, अगर आपको उस आइडिया में प्रॉब्लम आ रहा है तो आई विल सी थोड़ा रिसर्च करो और अगर उसके बाद नहीं होता तो आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको उस आइडिया में हेल्प कर सकता हूँ। इन द केस ऑफ मेजरिंग द टेम्परेचर ऑफ द सन द प्योरिटी ऑफ वाटर कुड बी हैम्पर्ड फॉर मेजरिंग टेम्परेचर। ऑफ कोर्स दैट्स वन ऑफ द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। जो हम व्हाट इज इट जो हम यूज करते हैं, जो वाटर यूज करते हैं वो डिस्टिल्ड होता है। लेट्स से अगर वो डिस्टिल्ड नहीं हुआ, लेट्स से उसमें कुछ यू नो पार्टिकल्स हुए, सैंड पार्टिकल्स हुए, सो जो सैंड पार्टिकल्स होंगे वो हमारे वो खुद एक हीट एब्जॉर्ब कर लेंगे एंड जो मेरा वाटर का हीट होगा वो प्रॉपरली उसमें एरर आ जाएगा, उसके रिकॉर्डिंग में एरर आ जाएगा। सो उस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो जो पानी है वो डिस्टिल्ड रहे एंड इवन जो हम इंक यूज करते हैं वो अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, मतलब वो कोगुलेटेड नहीं होनी चाहिए। अगर वो कोगुलेट हो जाएगी तो वो भी खुद कुछ हीट एब्जॉर्ब कर लेगी और वो पानी का थोड़ा टेम्परेचर एक्चुअल टेम्परेचर से जो होना चाहिए वो कम हो जाएगा। तो वो भी जरूरी होता है कि वो डिस्टिल्ड है और मतलब वो जो इनका क्वालिटी है वो सही रहे। ओके एंड व्हाट अबाउट द वेपर्स फॉर्मिंग इन द कप? ओके सो उस केस के लिए हम क्या करते हैं, हम कप को कवर करते हैं। सो और कप को हम ट्राई करते हैं मतलब एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक कवर से कवर करने का, सो दैट उसके अंदर जो वो क्या बोलते हैं जो हीट है वो उसके अंदर ट्रैप रहे। That can lead to convection. Convection एक specific threshold पे होता है। हम minor convection को थोड़ा क्या बोलते हैं neglect कर सकते हैं ऐसे cases में, because वो convection बहुत बहुत minute होता है वो actually convection। और हमारा जो thermometer होता है वो directly dip होता है water में, so ऐसे cases में हमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। But हाँ, अगर लेट से टेम्परेचर ज्यादा है एंड लेट से हमारे जो लिड है जो जिससे हमने कवर किया, अगर हमें उस पर ड्रॉपलेट दिख रहे हैं सो ऑफकोर्स वहाँ पे कन्वेक्शन हो रहा है वहाँ पे, बिकॉज अपर जो अपर सरफेस है वो इवेपोरेट हो रहा है धीरे धीरे करके और नीचे का सरफेस ऊपर आ रहा है एंड ऐसे केसेस में टर्बुलेंस का प्रॉब्लम आ सकता है। सो ऐसे केस में इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम ट्राई करते हैं कि जो हमारा थर्मामीटर हो वो उस कप के एकदम सेंटर में हो और साइड्स में ना हो, बिकॉज साइड्स में कन्वेक्शन का इफेक्ट कम होगा और बीच में ज़्यादा होगा। इसलिए I'm going to experiments in which the way in the router. If I'm going to to do experiments in which I'm challenging any law formula, we have to use that formula or is there any other method? Okay, ये actually काफी अच्छा doubt है। Let's say हम Hubble laws को Hubble's law को challenge करते हैं। Let's say and Hubble law says कि कोई भी galaxy कितने उससे शिफ्ट हो रही है, फिर यूनिवर्स कैसे एक्सपैंड हो रहा है, सो वो डिटरमाइन करता है हबल कांस्टेंट और वो गैलेक्सी के मेजरमेंट्स वगैरह। सो ऐसे केसेस में हम क्या कर सकते हैं, हम पहले अप्रोच देखेंगे कि हबल ने अप्रोच क्या यूज किया, जो वो एक्सपेरिमेंटेटर है उसका अप्रोच क्या था, उसने क्या यूज करके क्या बोलते हैं वो लॉ क्रिएट किया। एंड ऑफकोर्स मैं एक दूसरा फॉर्मूला डिराइव कर सकता हूँ, डिवाइस कर सकता हूँ इवन, बट मुझे पहले वो अप्रोच देखनी पड़ेगी, वो अप्रोच क्या है। जरूरी नहीं है कि हम उस फॉर्मूला का यूज करें, हाँ बट आई विल से कि उस पहले फॉर्मूला को आप यूज करके देख सकते हो कि वो क्या रिजल्ट सील्ड कर रहा है एंड बाद में ये देख सकते हो कि अगर आपको कोई और फॉर्मूला जो आपने बनाया उसके क्या रिजल्ट आ रहे हैं और वो क्या है, आपका फॉर्मूला ज्यादा एक्यूरेट रिजल्ट दे रहा है या वो फॉर्मूला ज्यादा एक्यूरेट रिजल्ट दे रहा है। एंड ये सब डिटरमाइन करता है जो आपका अप्रोच है, जो वो उस एक्चुअल बंदे का अप्रोच था कि उसने क्या यूज किया, क्या दिमाग में सोचा और क्या लगाया उस फॉर्मूला को बनाने के लिए, फिर उस एक्सपेरिमेंट को बनाने के लिए। सो ऐसे के जैसे में आपको अप्रोच देखना पड़ेगा आपको। और इसका सिंपल कंसिडरेशन हम कैसे भी ऐसे भी ले सकते हैं कि
जो जब हम प्रोग्राम बनाते हैं, जब हम प्रोग्राम कोडिंग वगैरह करते हैं, सो ऐसे केसेस में हम एल्गोरिदम्स फॉलो करते हैं, फ्लो चार्ट फॉलो करते हैं, एंड एल्गोरिदम्स एंड फ्लो चार्ट आर द बेस रूट्स। आपको एल्गोरिदम फ्लो चार्ट के बेसिस पे आप कोई प्रोग्राम एक सी में भी, सी लैंग्वेज में भी बना सकते हो, पाइथन में भी बना सकते हो, फोरट्रान में भी बना सकते हो। सो आप कोई भी डिफरेंट तरीके से बना सकते हो, बट आपको जो बेस रूट है, जो आपका एल्गोरिदम है, वो सही होना चाहिए। सो दिस इज सिमिलर टू डैट। अगर आप चैलेंज करो तो फाइंड आउट द बेस रूट एंड analyze that base root, research that base root, and then create your law. And even for example, मैं even बताता हूँ, there are some research groups. हर एक research college में कुछ research groups होते हैं जो already existing laws को challenge कर रहे होते हैं. And it is already been found कि Hubble constant is not a constant. So वो already prove हो चुका है. So वो law technically भी valid नहीं रहा. मतलब for more accurate reading, normal readings हम उसको use कर सकते हैं. And even लाइक आई रिमेम्बर देर इज अ ग्रुप इन पॉटजैम जो क्या करते हैं, इवन जो हमारे अलमने उस ग्रुप में थे, उस रिसर्च ग्रुप में थे, वो लोग क्या कर रहे थे कि जो कॉन्स्टेंट्स आइंस्टाइन ने यूज किए उनके जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को बनाने के लिए, वॉट इफ कि वो कॉन्स्टेंट कॉन्स्टेंट ना हो, वॉट इफ वो अजम्पशन अजम्पशन ना हो, उनको कंसिडर करके क्या हो, सो ऑल्टरनेटिव थ्योरी ऑफ जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। तो ये सब चीजें चलती रहती हैं, एंड ये सब चीजें किसके बेस पे चलती है, द बेस रूट ऑफ दैट एक्सपेरिमेंट ऑफ दैट लॉ। और किसी को कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्मेंस में किसी और कुछ पे? ओके, प्रथमेश का डाउट है, इफ 10 किलोमीटर इक्वल्स 0.1 mm ऑन A4 पेपर, देन डज द एरर्स व्हाइल कैप्चरिंग द इमेज इफेक्ट दैट? यस, इट कैन इफेक्ट दैट, एंड द इफेक्ट कैसे होगा, द रेजोल्यूशन ऑफ योर इमेज। सो इट इज इम्पॉर्टेंट कि बिकॉज 0.1 mm इज काफी माइन्यूट है, एंड इतने माइन्यूट लेवल पे आके, एंड लेट से 0.1 mm अगर और छोटा हो, लेट से माइक्रोमीटर्स में, सो ऐसे केसेस में आके जो पिक्सल का है, जो रेजोल्यूशन है, जो पिक्सल का खुद का विड्थ होगा, वो एरर्स क्रिएट कर सकता है आपके मेजरमेंट में। तो ऐसे केसेस में इमेजेस को ज्यादा रिजॉल्व बनाना पड़ता है, ज्यादा रिजॉल्व इमेजेस लेनी पड़ती है फॉर मोर एक्यूरेट रीडिंग। सो आई गेस मैंने डाउट क्लियर कर दिया प्रथमेश। और किसी को कोई डाउट? कोई डाउट्स नहीं है तो हम एंड कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू फॉर अटेंडिंग द सेशन, एंड अगर किसी को कोई भी डाउट हो सकता है तो वो मेरे को आके पर्सनली आके मेरे को मैसेज कर सकते हैं, फिर मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। थैंक यू साइंस क्लब मेरे को इनवाइट करने के लिए सेशन के लिए। आई होप ये सेशन सबके लिए हेल्पफुल रहा। थैंक यू वेरी मच भावेश भैया, आपने वंडरफुल लेक्चर दिया है। एक अनाउंसमेंट करनी थी मुझे कि कल 6 बजे ही बेसिक्स ऑफ एटमॉस्फेरिक साइंस पे लेक्चर है। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू फॉर कमिंग हियर।